हाय गाइस, फाइनली मेरा न्यू कीबोर्ड आ गया है फ्रॉम कीक्रॉन। एंड ये 2 दिन से मेरे पास आया हुआ है, बट मुझे अनबॉक्स करने का टाइम नहीं मिला। सो आज मैं इसको अनबॉक्स करूंगा और आई विल शेयर माय फर्स्ट इंप्रेशन विद यू। सो अगर आपने मेरी डेस्कटॉप वाली वीडियो देखी है तो उसमें आपने देखा होगा अभी तक मेरे पास 2 कीबोर्ड थे। सो माय फर्स्ट कीबोर्ड जो रेडगियर का था, जो कि मैंने 2017 में लिया था, वो अभी तक मेरे पास है और अभी तक वो बहुत बढ़िया चल रहा है। वो एक मैकेनिकल कीबोर्ड है विद ब्लू स्विचेस। बट ये मेरा बैकअप कीबोर्ड है और ये मैंने अराउंड 3-4 हज़ार का लिया था और ये अभी तक चल रहा है। सेकंड कीबोर्ड जो मैं 2 साल से डेली यूज कर रहा हूँ वो है मेरा लॉजिटेक का MX कीज मिनी। ये अराउंड मैंने 12 हज़ार का लिया था। ये कीबोर्ड मुझे बहुत पसंद था बिकॉज इसका फुटप्रिंट बहुत ही मिनिमल है, बहुत ही स्लिम कीबोर्ड है, इसकी मेटल बॉडी बहुत ही अच्छी लगती है और ये ग्रे कलर का बहुत अच्छा लगता था। इस कीबोर्ड में कोई प्रॉब्लम नहीं थी, बट मैं थोड़ा सा बोर हो गया था और मुझे मैकेनिकल कीबोर्ड पे वापस जाना था, इसलिए फाइनली आई डिसाइडेड टू स्विच माई कीबोर्ड। सो इस बार मैंने सोचा था कि मैं कस्टम कीबोर्ड लूंगा। कस्टम कीबोर्ड लेने का फायदा ये होता है कि आप आगे जाके उसको कस्टमाइज कर सकते हो और उसके स्विचेस और की कैप्स को चेंज कर सकते हो। सो दो जो सबसे फेमस कस्टम कीबोर्ड्स मार्केट में और इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब पे मुझे दिख रहे थे, उसमें से पहला था न्यूफाई का एयर 75। बट ये इंडिया में शिपिंग नहीं करते, इसको इंडिया में लाने के लिए बहुत जुगाड़ करना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल, अपने किसी फ्रेंड को शिप कराओ किसी ऐसी कंट्री में जहाँ पे ये शिपिंग करते हो और फिर वहां से कुरियर कराओ। इससे शिपिंग कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और आपको कीबोर्ड जो है वो बहुत महंगा पड़ता है। और सेकंड था कीक्रॉन। कीक्रॉन को मैं काफ़ी टाइम से देख रहा हूँ और ये भी एक कस्टम कीबोर्ड है, ये बहुत पॉपुलर है और मुझे कोई बड़ा और बल्कि कीबोर्ड नहीं चाहिए था। और रिसेंटली इन्होंने अपने एक बहुत ही फेमस कीबोर्ड का स्लिम वर्जन निकाला था जो कि मुझे बहुत पसंद आया और इसलिए मैंने ऑर्डर कर लिया। अब मैं पहले इसको अनबॉक्स करता हूँ, फिर मैं आपको कीबोर्ड के बारे में बताऊंगा। सो गाइज, ये है कीक्रॉन का K3 Pro कीबोर्ड। ये मैंने कीक्रॉन इंडिया की साइड से ऑर्डर किया है और Tier 1 सिटीज में ये 2 दिन में डिलीवर कर देते हैं। तो ये रहा हमारा कीबोर्ड। हमें साथ में कुछ एक्सेसरीज भी दी गई हैं। सबसे पहले मिलता है एक कीबोर्ड, एक USB Type-C केबल और एक स्विच पिलर और कुछ कस्टम की कैप्स। तो मैंने ऑर्डर करते टाइम इसमें गेटरॉन के रेड स्विचेस सेलेक्ट किए थे। पर्सनली मुझे गेटरॉन के रेड स्विचेस बहुत पसंद है बिकॉज इनका फीडबैक बहुत लीनियर होता है और ये बहुत ही स्मूथ एक्सपीरियंस देते हैं और इसमें टैक्टाइल बम्प नहीं होता है। ओके, मैं जल्दी से इस कीबोर्ड को सेटअप करता हूँ, कनेक्ट करता हूँ, देन आई विल शो यू हाउ इट लुक्स। लाइटिंग के मामले में इसमें 2 ऑप्शंस थे। एक था वाइट लाइटिंग, दूसरा था RGB लाइटिंग। सो मैं थोड़ा सा कंफ्यूज था, बट फाइनली मैंने RGB लाइटिंग सेलेक्ट करी। ये जो स्लिम वर्जन है इस कीबोर्ड का, इसमें लो प्रोफाइल स्विचेस भी हैं और लो प्रोफाइल की कैप्स भी हैं, इसलिए मुझे बहुत ज़्यादा पसंद था। इस कीबोर्ड को आप ब्लूटूथ एंड वायर्ड कीबोर्ड की तरह से यूज़ कर सकते हो। तो इसमें स्विच है, इफ़ यू स्विच इट टू दिस पार्ट आप ब्लूटूथ से कनेक्ट कर सकते हो और अगर आप इसको केबल पे करोगे तो आप इसको वायरलेस अपने वायर्ड कीबोर्ड की तरह से यूज़ कर सकते हो। इसमें एक और बटन है फॉर विंडोज़ एंड मैक। सो इफ़ यू आर ऑन विंडोज़ यू कैन सेलेक्ट द विंडोज़ एंड अगर मैक पे हो तो यू कैन सेलेक्ट ऑन मैक। सिमिलरली इसके जो की कैप्स हैं विंडोज़ के लिए अलग आते हैं, विंडोज़ एंड ऑल्ट की, एंड मैक के लिए अलग आते हैं। सो आई हैव स्विच टू विंडोज़ बटन्स और हम इनको एक साथ 3 डिवाइसेस से कनेक्ट कर सकते हैं और इजीली स्विच कर सकते हैं। सो लॉन्ग प्रेस करके 1, 2 और 3 को हम इनको पेयरिंग मोड में डाल सकते हैं एंड वी कैन कनेक्ट दिस विद 3 डिफरेंट डिवाइसेस। इसके साथ जो केबल मिली है ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है। इट इज़ अ ब्रेडेड केबल, इट इज़ इन वाइट कलर, इट इज़ मैचिंग द कीबोर्ड। बट एक डिसअपॉइंटिंग चीज़ ये है कि ये USB Type-A to Type-C है, इट इज़ नॉट अ Type-C to Type-C केबल। और ये कस्टम कीबोर्ड की आप सिर्फ विजुअल एलिमेंट्स को कस्टमाइज करने के अलावा आप इसकी एक्चुअल की मैपिंग्स को भी अपडेट कर सकते हो विद द हेल्प ऑफ अ सॉफ्टवेयर। कीक्रॉन ने अपने ब्लॉग पे एक डिटेल्ड गाइड शेयर की है जिसको पढ़ के हम अपने कीबोर्ड की किसी भी की को रीमैप कर सकते हैं। सो यू कैन ओपन दिस वेब ऐप
एंड अपने कीबोर्ड को जैसे ही प्लग इन करेंगे वो रिकॉग्नाइज कर लेगा एंड यू कैन देन कनेक्ट द कीबोर्ड। यहाँ पे आप कोई भी की सिलेक्ट करके उसको कोई भी की असाइन कर सकते हो। यू कैन सेव दिस कॉन्फ़िगरेशन, यू कैन लोड योर कॉन्फ़िगरेशन। वैसे तो कीक्रॉन ने एक बटन दिया है जिससे आप अपनी आरजीबी लाइटिंग को साइकिल कर सकते हो, बट इस सॉफ्टवेयर के थ्रू यू कैन सी कितने कौन कौन से इफेक्ट्स हैं और आप डायरेक्टली यहाँ से उसको सिलेक्ट करके अप्लाई कर सकते हो। इसमें कीबोर्ड की हाइट रेज करने के लिए 2 डिफरेंट लेवल के स्टैंड्स हैं, जिससे आप 2 डिफरेंट लेवल पे अपनी कीबोर्ड की हाइट सेट कर सकते हो। अगर आप ये सोच रहे हो कि मेरा पूरा का पूरा सेटअप ब्लैक है बट कीबोर्ड मैंने व्हाइट ऑर्डर किया है, तो इसका रीज़न सिर्फ एक है कि कीक्रॉन की साइट पे ब्लैक कीबोर्ड अवेलेबल नहीं था, और मैंने जब उनके स्टोर पे फ़ोन करके पता करा तो उन्होंने बताया कि एटलीस्ट 3 मंथ्स के बाद जाके स्टॉक दोबारा आएगा, और मैं इतना वेट नहीं करना चाहता था। सो अभी मैंने कीक्रॉन की साइट से कीबोर्ड 11,000 का ऑर्डर किया है, और बट ब्लैक कलर में सेम कीबोर्ड अमेज़न पे अराउंड 20,000 का मिल रहा था, तो इतने एक्स्ट्रा पैसे देना जस्ट फॉर कलर मुझे सही नहीं लगा, इसलिए मैंने व्हाइट कीबोर्ड ले लिया। तो सिर्फ ब्लैक कलर के लिए इतने पैसे देने के से अच्छा है कि मैं इसके लिए कस्टम की कैप्स ऑर्डर कर लूँ और उसके बाद उसको स्विच कर लूँ। सो यही सबसे मेन फायदा है कस्टम कीबोर्ड्स का कि आप इसकी की कैप्स और इस कीबोर्ड के इवन स्विचेस आप इजीली चेंज कर सकते हो विद द हेल्प ऑफ द टूल दैट दे हैव प्रोवाइडेड। वैसे पर्सनली अब व्हाइट कलर की कीबोर्ड को देख के मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है, इसकी लुक बहुत ही क्लीन एंड प्रीमियम है। हियर इज अ क्विक साउंड टेस्ट। रिगार्डिंग द कीक्रॉन इंडिया साइट, उनकी साइट पे मोस्टली प्रोडक्ट्स जो हैं वो आउट ऑफ स्टॉक हैं। बहुत ही कम कीबोर्ड्स हैं जो कि अवेलेबल हैं, उसमें भी सारे वेरिएंट्स अवेलेबल नहीं है, तो आई थिंक कीक्रॉन को अपनी इंडिया की साइट पे और इंडिया की स्टॉक पे थोड़ा सा काम करना चाहिए। सो गाइस, ये था मेरा नया कीक्रॉन का K3 Pro कीबोर्ड। ये कीबोर्ड मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, अभी मैं इसको लॉन्ग टर्म यूज करूंगा और देखूंगा इसका एक्सपीरियंस कैसा रहता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज टेल मी इन कमेंट्स। इफ यू लाइक द कीबोर्ड प्लीज टेल मी इन कमेंट्स, और आप कौन सा कीबोर्ड यूज कर रहे हो प्लीज टेल मी इन कमेंट्स।